Hello class, how are you all? I hope you all are doing good. So students, welcome once again to your maths class. I, Achal Singh, welcoming you all once again to your maths class. So students, in our previous session, we were discussing some of the sums from the exercise 2.1. Okay, so the chapter is 2.1 in which is related to the Roman numerals. Okay, and we already had some sessions on this topic, that is Roman numerals. Okay, so today I'm going to start with some few more sums from the same chapter. Okay, so there is only one exercise in the chapter number 2, that is 2.1. Okay, and we have already done up to question number 4. So today I'm going to start with question number 5. Okay, so all of you kindly pay attention to the your exercise, that is exercise 2.1, and this is given at page number 21. So all of you open your books at exercise 2.1. Okay, exercise is 2.1. So up to question number 4 we have already done, so today we will start with question number 5. So let's begin with question number 5. So what is given here is, okay, which of the following are correct statements? So in question number 5, certain statements are given and we need to find out that which of the given statement is correct or incorrect. देखिए, they have asked us about only the correct statement. उन्होंने हमें सिर्फ correct statement के बारे में पूछा है कि इसमें से कौन सी statement correct है and कौन सी statement incorrect है. Okay, so we are going to write the correct and the incorrect here. Which of the following are the correct statements? Okay, so we will write down the correct and the incorrect in the front of the given statement. Okay, so starting with question number 5, the A part, the statement that is given here is IXX is equal to 19. IXX is equal to 19. सो इज इट अ करेक्ट स्टेटमेंट और नॉट, ये हमें बताना है कि ये करेक्ट है या नहीं. ओके, देखिए, सो लेट्स सी हियर. आई एक्स एक्स, आई इज, देखिए, आई इज अ स्मॉलेस्ट सिंबल, एक्स इज द बिगेस्ट सिंबल. ओके, वेयर इज द एक्स इज, देखिए, एक्स के लेफ्ट में आई लिखा है, सो दैट मीन्स 10 - 1 दैट इज 9 एंड दिस इज 10. बट क्या ये करेक्ट है? इज दिस द करेक्ट वे टू राइट द 19? इज इट अ करेक्ट वे? नो, देखिए, ये करेक्ट नहीं. देखो, चाहे अगर हम इसको कैलकुलेट करें, सो एक्स माइनस वन इज 9 एंड दिस 10 इज 10, बट इट शुड नॉट बी रिटन लाइक दिस. पहले हमें स्टेटमेंट हमेशा ऐसे लिखते हैं, एक्स, अगर आपको 19 लिखना है, दिस इज एक्स आई एक्स, दिस इज द करेक्ट फॉर्म ऑफ राइटिंग 19. पहले हम 10 लिखेंगे, देन वी विल राइट नाउ 9. जो सब्ट्रैक्शन हम करते हैं वो हम बाद में करते हैं, वो कभी हम पहले नहीं करते, क्योंकि यहाँ पे ये सब्ट्रैक्ट हो रहा है ना इससे, सो ये हमेशा हम बाद में करेंगे, पहले नहीं. ओके, सो दैट इज इनकरेक्ट. सो क्वेश्चन में है, दिस इज 19, नो, दिस इज नॉट द करेक्ट 19, सो इट इज इनकरेक्ट. राइट डाउन इनकरेक्ट. इनकरेक्ट मीन्स गलत. बी वन, द बी इज वी एक्स, V and X is equal to 5. V and X is equal to 5. Is it a correct statement? No. This is also not a correct statement. Okay. If you remember, जब मैंने आपको rules करवाए थे, तो उसमें भी मैंने बताया था, online class में भी बताया था, and video में भी बताया था in the first session, कि we never use V on the left of X. ये हमारा एक statement था, एक rule था, अगर आपको याद होगा. कभी भी हम v को x के लेफ्ट हैंड साइड में यूज नहीं करते. देखिए, x 10, v 5, 10 माइनस v इज 5, बट ये हमारा रूल है कि वी नेवर यूज दिस काइंड ऑफ स्टेटमेंट और दिस सिंबल्स फॉर इन द रोमन न्यूमरल्स. तो x के कभी भी लेफ्ट हैंड साइड पे हम v नहीं लिखेंगे. ओके, दिस वी हैव डन इन द रूल्स, दिस इज वन ऑफ द रूल्स इन द रोमन न्यूमरल, सो दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट. This is also incorrect. Okay. अब आपको कि मैम क्यों? ओके, देखिए, अगर आपको सिंपल, देखिए, x माइनस 5 इज 5, अगर आपको 5 ही लिखना है, सो इन स्पाइट ऑफ राइटिंग इट दिस,
अगर आपको 5 लिखना है तो यू कैन सिंपली यूज v इज इक्वल टू 5. x माइनस 5 करने की क्या जरूरत है? व्हाट इज द यूज ऑफ दिस? दिस इज ऑफ नो यूज. अगर आपको 5 लिखना है सिंपली लाइक राइट लाइक दिस. अगर आपको 10 लिखना है सिंपली यूज x. दिस इज एज सिंपल. तो इसलिए हम कभी भी x को वी नेवर राइट x ऑन द लेफ्ट ऑफ v. सो दिस इज ऑल्सो एन इनकरेक्ट स्टेटमेंट. मूविंग टू द c पार्ट. द c इज ओके. c इज x x i x. दैट इज x x i x इज इक्वल टू 29. x x i x इज इक्वल टू 29. सो वेदर इट्स अ करेक्ट स्टेटमेंट और नॉट लेट्स फाइंड आउट. देखिए x x i x. सो देखिए i जो है इस x के लेफ्ट में लिखा है चाहे इसके राइट में लिखा हो. अगर मैंने आपको याद होगा कि जब मैंने बताया था कि जब हम कंटिन्यूटी बड़ी स्टेटमेंट सॉरी बड़ा सिंबल्स लिख रहे हैं बीच में अगर हमारे पास स्मॉल सिंबल आके फिर हमारे पास बिगेस्ट सिंबल आता है तो हम उस स्मॉल सिंबल को जो नेक्स्ट बिगेस्ट सिंबल होता है उसके साथ पेयरिंग करके यूज करते हैं. हम उससे पहले देखिए ये स्मॉल सिंबल के बाद अगर नेक्स्ट आपको फिर बड़ा सिंबल दिया है या बड़ा नंबर दिया है स्मॉल नंबर के बाद फिर आपको कोई बड़ा नंबर दिया है तो यू आर गोइंग टू पेयर इट विद द नेक्स्ट नंबर. ओके नॉट विद द प्रीवियस वन. क्लियर? सो एक्स एक्स 20 and i minus x 9. 20 and 9, this is 29. So is it correct? Yes, this is definitely correct. This is correct. This is correct. Okay, अभी देखो अभी आपको याद है समझो 19 में था अगर वो x x i x होता तो वो 19 होता बट यहाँ पे i x x तो छोटी स्टेटमेंट के बाद दो बड़ी स्टेटमेंट है. छोटी स्टेटमेंट के बाद दो बड़ी स्टेटमेंट है एंड दैट इज नॉट करेक्ट. ये प्रॉपर मेथड नहीं है फॉर द रोमन न्यूमरल्स. मूविंग नेक्स्ट टू द डी पार्ट. द डी इज ट्रिपल एक्स आई वी. दिस इज ट्रिपल एक्स आई वी. ट्रिपल एक्स आई वी. ओके सो दिस इज द स्टेटमेंट दैट इज गिवन हियर. ओके ट्रिपल एक्स आई वी एक्स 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 30. ओके सॉरी यहां पे क्या लिखा है ट्रिपल एक्स आई वी इज 34. सो इज इट करेक्ट और नॉट लेट्स फाइंड आउट. ट्रिपल एक्स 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 30 आई एंड वी वी माइनस 5 माइनस 1 4. सो 30 एंड 4 दैट इज 34. सो इज इट करेक्ट? यस इट इज करेक्ट. सो राइट डाउन करेक्ट. सी ओ डबल आर ई सी टी दैट इज करेक्ट. C-O double R-E-C-T correct. Moving next to the E one. The E is X-X-I-V. This is X-X-I-V. X-X-I-V is equal to 24. X-X-I-V is equal to 24. So is it correct or not? Let's find out. देखिए X-X 20 I and V. V minus 5 minus 1, 4. 20 and 4, that is 24. So, is it correct? Yes, this is also correct. C-O double R-E-C-T. This is correct. This is also correct. Clear? So, this is how you are going to do the sums in your notebooks. Okay? So, just make sure that all of you do these the sum in the proper way in the notebook. So you can pause your videos here and note it down in your notebooks. Okay, now we will move to the next after the E. There is three more parts are here. So let's do that. Let's move to the F1. The F is X I I V. X I I V is equal to 17. X I I V is equal to 17. So is it correct? अब देखिए this is the larger number, smaller number, smaller number and larger number. Okay. अगर आपको याद हो बेटा इफ यू रिमेंबर देखिए आपको याद हमने एक रूल किया था जिसमें हमने कहा था
कि वी कांट यूज आई सॉरी वी हाँ यस वी कांट यूज आई मोर देन वन टाइम ऑन द लेफ्ट ऑफ एक्स एंड वी. ओके आपको अपनी बुक में देखिए, आपकी बुक में भी मैंने आपको याद होगा मैंने आपको एक रूल करवाया था. ओके दैट इज गिवन हियर ऑन द पेज नंबर 20. तो पेज नंबर 20 पे देखिए जो हमारी लाइन डार्क लाइन दी हुई है उसमें देखिए सेकंड क्या लिखा है, आई इज रिटन ओनली वंस टू द लेफ्ट ऑफ वी एंड एक्स. तो आई को हम वी और एक्स के लेफ्ट में सिर्फ वी कैन राइट इट ओनली फॉर द वन टाइम नॉट मोर देन वन टाइम. ओके सो वी कैन राइट आई एंड वी ओनली फॉर द वन टाइम नॉट मोर देन वन टाइम. ओके सो आई और वी को हम सिर्फ एक बार लिख सकते हैं लेफ्ट में वी और एक्स के, नॉट मोर देन दैट. बट यहाँ देखिए यहाँ पे वी के लेफ्ट में आई को दो बार लिखा है. सो दिस इज द कम्प्लीटली अगेंस्ट द रूल, दिस इज कम्प्लीटली नॉट ट्रू. देखो हमारी रूल्स में ये है कि हम आई को वी कैन राइट इट ओनली फॉर वन टाइम ऑन द लेफ्ट ऑफ वी एंड एक्स, बट यहाँ पे वी और एक्स के ये वी के टू टाइम्स लेफ्ट में लिखा है. सो इज इट करेक्ट? नो दिस इज ऑल्सो नॉट करेक्ट. सो दिस इज इनकरेक्ट, दिस इज इनकरेक्ट. I N C O double R E C T, that is also incorrect. Okay, that is the F one. Moving next to the G. The G is triple V is equal to 15. Triple V is equal to 15. ओके सो इज इट करेक्ट? ट्रिपल वी इज इक्वल टू 15, जस्ट थिंक अबाउट इट. देखिए वी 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 5 5 5 15, बट इज इट करेक्ट? क्या ये सही है? ट्रिपल वी इज इक्वल टू 15. अगर आपको रूल याद हो बेटा तो उसमें मैंने आपको करवाया था ट्रिपल वी वी कैन यूज आई एंड एक्स फॉर द थ्री टाइम्स मोर नॉट मोर. ठीक है V को सिर्फ हम एक टाइम, दिस इज द फर्स्ट रूल दैट वी हैव डन. तो देखिए हमने जब रोमन न्यूमरल्स का जब रूल्स किए थे तो उसमें मैंने कहा था कि ओनली आई और एक्स को आप थ्री टाइम्स यूज कर सकते हो इन द रेपिटेशन, बट वी कैंट यूज वी फॉर मोर देन वन टाइम. तो वी को सिर्फ हम वन टाइम यूज करेंगे, आई एंड एक्स को यू कैन यूज इट फॉर द मैक्सिमम थ्री टाइम्स नॉट मोर देन दैट, बट वी कैन नेवर यूज वी मोर देन वन टाइम. ये हमारे रूल में हमने किया था, फर्स्ट रूल था आपको याद होगा. तो यहाँ पे तो वी ऑलरेडी थ्री टाइम्स दिया, तो दैट मीन्स दिस इज कम्प्लीटली नॉट इन करेक्ट. तो रूल के ही ऑपोजिट हो गया ना हमारा, क्योंकि रूल में क्या है वी कैन यूज वी ओनली फॉर द वन टाइम, बट हियर इट इज रिटन फॉर द थ्री, सो दैट मीन्स दिस इज इनकरेक्ट, दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट इनकरेक्ट. मूविंग टू द एच वन, द एच इज ओके IIV, this is IIV is equal to 3. IIV is equal to 3. 5 minus 2, this is 3. So is it correct? No. फिर वही रूल जो मैंने आपको यहां पे बताया था कि वी कैन यूज I ओनली फॉर वन टाइम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ वी और एक्स के. आई को हम वी और एक्स के लेफ्ट हैंड साइड पे सिर्फ वन टाइम यूज कर सकते हैं, कैन बी यूज फॉर ओनली वंस नॉट मोर देन वंस, बट यहाँ पे आई दो बार यूज हुआ है, सो दिस इज ऑल्सो नॉट करेक्ट. सो दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट, दिस इज ऑल्सो इनकरेक्ट. ओके सो एफ जी एच, थ्री ऑफ दीज आर द इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स. ओके जस्ट पॉज द वीडियो हेयर एंड नोट इट डाउन इन योर नोटबुक्स. देखिए बेटा जब मैं आपको बोलती हूँ पॉज योर वीडियोज हेयर एंड नोट इट डाउन इन योर नोटबुक, जब मैं ये आपको बोलती हूँ उससे पहले लिखना शुरू मत किया करिए. रीजन ये है कि जब आप पूरा क्वेश्चन समझ लोगे उसके बाद करोगे तो दैट विल बी इजी फॉर यू टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. अब जैसे जैसे मैं लिखती जा रही हूँ साथ साथ अगर आप लिखते जाओगे तो क्या होगा कि आपको कुछ समझ में ही नहीं आएगा. इसलिए जब मैम जब क्लास में क्वेश्चन समझाते तो अभी टीचर्स बोलते हैं ना कि स्टॉप राइटिंग फर्स्टली पे अटेंशन टू द बोर्ड एंड देन स्टार्ट राइटिंग, वी यूज टू से दैट. ओके सो वैसे ही वीडियो में भी पहले आप पूरा क्वेश्चन स्टेटमेंट समझिए कि क्या है कैसे करना है क्यों सही है क्यों गलत है व्हाई इट इज करेक्ट व्हाई इट इज इनकरेक्ट. एंड जब हो जाएगा फिर आई एम जस्ट गेटिंग अ साइड, मैं यहाँ पे साइड हो गई, आप अपनी वीडियो यहीं पे पॉज करके जस्ट नोट इट डाउन. ओके साथ साथ लिखोगे देन यू विल नॉट बी एबल टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट और द क्वेश्चन.
क्लियर? चलिए, सो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड क्वेश्चन नंबर 5. ओके, सो यू कैन अगेन पॉज द वीडियो हियर एंड नोट इट डाउन. चलिए, सो लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 6. ओके, सो नाउ वी आर मूविंग टू द क्वेश्चन नंबर 6 ऑफ एक्सरसाइज 2.1. दिस इज क्वेश्चन नंबर 6. सो द क्वेश्चन नंबर 6 इज ज्वाइन द करेक्ट न्यूमरल्स बाय एरो. ओके, तो हमारे पास यहाँ क्वेश्चन नंबर 6 में हमें जो करेक्ट न्यूमरल्स है उनको आपस में मैच करना है विद द हेल्प ऑफ एरो. तो जैसे दैट मीन्स दिस इज काइंड ऑफ अ मैचिंग. सो वी विल डू द मैचिंग हियर. सो लेट्स डू इट. ओके, सो हियर द रोमन न्यूमरल्स दैट आर गिवन इज एक्स एक्स वी आई, बी वन इज एक्स एक्स आई आई, ओके सी ट्रिपल एक्स आई वी, एंड द डी वन इज एक्स आई एक्स. ओके, यहां पे हमारे पास जो नंबर्स दिए हैं हिंदो अरबिक न्यूमरल्स दैट इज गिवन हियर, दिस इज 22, बी वन इज 34, बी इज 34, सी C is 19 and the D is 26. Okay, so this is given in question number 6. Question number 6 में हमें ऐसे दिया हुआ है. Now you have to match the correct numerals with the correct Hindu Arabic numeral. आपको correct Roman numeral को correct Hindu Arabic numeral के साथ match करना है. Okay, जिसका pair आपस में बने. So let's see here. So that means हमें जो रोमन न्यूमरल है उसको उसके हिंदू अरबिक न्यूमरल से मैच करना है. क्लियर? सो लेट्स डू दिस. एक्स एक्स 25 + 1 दिस इज 26. सो वेर इज 26? दिस इज हियर. सो मैच दिस विद दिस. दिस इज, सो द आंसर ऑफ द ए वन इज डी दैट इज 26. दिस इज 26. Clear? Moving to the B. B1 XX 20 plus 1 plus II. This is 2. 20 plus 2. This is 22. So where is 22? That is given at A. So the answer for the B1 is A. Answer for the B1 is A. आप इस क्वेश्चन को बेटा अपनी बुक में ही कर लीजिए. That is more than enough. तो B में कर, बुक में कर लीजिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. क्लियर? थर्ड वन ट्रिपल एक्स आई वी, ट्रिपल एक्स 10, 20, 30 एंड आई वी दैट इज 4. 30 and 4 दिस इज 34. सो आंसर ऑफ सी इज बी. आंसर ऑफ द सी वन इज बी. मूविंग टू द लास्ट वन एक्स आई एक्स. एक्स मीन्स 10, आई एक्स मीन्स 9. 10 plus 9, 19. So that is option number C. This is 19. This is 19. Okay? So this is the solution of question number 6. Okay? You can pause the video here and note it down in your books. No need to write in the notebooks. You can just do in the notebooks only. Books only. Chali. So now we will move to question, next question. Okay. Now let's move to question number 7. So what is given here? Let's find out. Okay. Using two matchsticks, we can make the adjoining Roman numerals. Okay. Make as many Roman numerals as possible. Okay. तो अब हमें क्या करना है कि रोमन न्यूमरल्स बनाने हैं मैच स्टिक्स को यूज करते हैं. मैच स्टिक्स मीन्स जो माचिस की तीली जिसको हम बोलते हैं. सो यू नीड टू डू दिस क्वेश्चन विद द हेल्प ऑफ मैच स्टिक्स. ओके, मेक एज मैनी रोमन न्यूमरल्स एज पॉसिबल बाय यूजिंग ए वन. द फर्स्ट इज 3 मैच स्टिक्स एंड द सेकेंड इज 5 मैच स्टिक्स. तो आपको 3 or 5 मैच स्टिक्स को यूज करते हुए जितने रोमन न्यूमरल्स आप बना सकते हो यू हैव टू मेक इट. Okay, so can you make this? Yes, we can. Okay, but
that I can't do here. So what you need to do is, this is an activity that you are going to do in your notebook. Okay? कैसे करना है दैट आई विल टेल यू इन द क्लास ड्यूरिंग अवर ऑनलाइन लाइव सेशन. सो ऑनलाइन क्लास में जब होगी हमारी तब मैं आपको बताऊंगी इसके बारे में. ठीक है, तो फिलहाल इसका जो ए पार्ट है दैट इज मेक एन एज मेनी रोमन न्यूमरल्स एज पॉसिबल बाय यूजिंग 3 मैचस्टिक्स और 5 मैचस्टिक्स. ओके, जस्ट लीव इट हियर. ओके, एट दैट आई वी विल डिस्कस इन द क्लास. तो कैसे करना है दैट आई विल टेल यू इन द क्लास. ओके, सो जस्ट लीव इट दिस ए पार्ट हियर ओनली. नाउ मूव टू द बी पार्ट ऑफ द सेम क्वेश्चन नंबर 7. Okay, now question number 7, the B part is, how many matchsticks will be needed to write the following Roman numerals? तो नीचे जो हमारे पास Roman numerals दिए हुए हैं उनको लिखने के लिए हमें कितनी matchsticks चाहिए. ओके, ये भी matchsticks का ही क्वेश्चन है, तो बट एक बार इसको मतलब करते हैं थोड़ा सा छोटा सा. ओके, सो फर्स्ट है दैट इज 29. ये आपको नोटबुक में नहीं करना है, ये आप बुक के ऊपर ही लिख लीजिए और उसके बाद आप मैचस्टिक्स को यूज करके ये नंबर्स रोमन न्यूमरल्स देखिए. हाउ मेनी मैचस्टिक्स विल बी नीडेड टू राइट द फॉलोइंग इन द रोमन न्यूमरल्स. ठीक है, आप इसको नोटबुक पे कर सकते हैं, दैट इज नॉट एन प्रॉब्लम. ओके, तो हमें सिर्फ ये बताना है कि कितनी मैचस्टिक्स हमें चाहिए. ओके, सो दिस इज 29. ओके, सो लेट्स राइट इट डाउन इन द रोमन न्यूमरल्स. तो 29 का रोमन न्यूमरल क्या होगा? एक्स एक्स आई एक्स 10, 20 एंड 9, दिस इज 29. अब टोटल कितनी मैचस्टिक्स चाहिए हमें देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. सो टोटल कितनी मैचस्टिक्स चाहिए? 7. सो वी नीड 7 मैचस्टिक्स. इसके नीचे लिख लीजिए 7 मैचस्टिक्स. इसको बनाने के लिए हमें 7 मैचस्टिक्स चाहिए और आपको क्या करना है वही मैचस्टिक्स को यूज करके ये बनाना भी है. ओके, घर में आपके पास मैचस्टिक्स होंगी एंड मेक श्योर कि मैचस्टिक का कोई मतलब गलत यूज नहीं करेगा. अगर आपके पास मैचस्टिक्स नहीं है सो यू कैन यूज अ टूथपिक्स एज वेल. तो आप टूथपिक यूज करके भी बना सकते हो, बट मेक श्योर नोबडी विल हार्म देमसेल्फ. ठीक है, इसलिए जो उसका ब्लैक वाला पोर्शन होता है, मसाले वाला पोर्शन होता है, उसको पहले मम्मी से या पापा से कटवा के उसके बाद ही यूज करेंगे आप. Clear? But that I will tell you in the class. Don't worry about it. Moving to the second one. The second is 33. This is 33. So Roman numeral for 33 is 10, 20, 30. 10, 10, 10. 30. Now it's 3. 33. 1, 2, 3. This is 33. अब इसके लिए हमें कितनी मैचस्टिक्स चाहिए? लेट्स काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. सो हाउ मेनी मैचस्टिक्स आर रिक्वायर्ड? दैट इज 9 मैचस्टिक्स. सो यू नीड 9 मैचस्टिक्स फॉर दिस. क्लियर? चलिए मूविंग टू द सी वन, थर्ड वन. आप इसको अपनी नोटबुक की बजाय बेटा बुक में लिखते जाइए एंड सो दैट इट विल बी इजी फॉर यू टू डू दिस. नेक्स्ट इज 18. थर्ड इज 18. सो व्हाट इज द रोमन न्यूमरल फॉर 18? 18 दैट इज एक्स 10 वी 5 15 16 17 18. 16 17 18. ओके, सो हाउ मेनी मैचस्टिक्स आर रिक्वायर्ड? लेट्स सी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. सो कितनी मैचस्टिक्स चाहिए फॉर दिस? यू नीड 7 मैचस्टिक्स. यू नीड 7 मैचस्टिक्स. ओके, मूविंग टू द फोर्थ वन. द फोर्थ इज 36. The fourth is 36. So let's see. Let's see. Write down the Roman numeral for 36. 10, 20, 30. 5. 35 and 1. 6. This is 36. This is 36. So let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
So how many matchsticks are required? 9 matchsticks. इसके लिए आपको कितनी चाहिए? For this you need 9 matchsticks. Okay? So now what you need to do is आपको ऐसे लिखना भी है और उसके बाद ये matchsticks use करके आप इसी से बनाएंगे भी. Okay? So that it will be practice for you. तो देखिए ऐसे देख लीजिए आपके पास 2 activities हैं. So I am giving you some time. So for doing this all this activity in your notebooks. Okay, so that in detail I will tell you in the class. Okay, chali. So now with this we have completed the exercise 2.1 and chapter number 2 as well. So this is a chapter of just one exercise. Okay, but here the chapter test is given. So let's do the chapter test. Let's do few questions from the chapter test. Okay, chali. So chapter test is given at page number 23. So all of you open your books at page number 23. This is chapter test now that we are starting with. This is chapter test. And this is given at page number 23. Okay? So the first is write in Roman numerals. So in the question, chapter test, the first question is we need to write down the Roman numerals for the given numbers. ओके तो फर्स्ट इज ए बार इसके लिए रोमन न्यूमरल किसके लिए लिखना दैट इज 19. सो व्हाट विल बी द रोमन न्यूमरल फॉर 19? द रोमन न्यूमरल फॉर 19 इज एक्स आई एक्स. रोमन न्यूमरल फॉर 19 इज एक्स आई एक्स. एक्स मीन्स 10 एंड आई एक्स मीन्स 9 दैट इज 10 एंड 9 19. बी वन 34. द बी वन इज 34. What is the Roman numeral for 34? Okay. So let's write down the Roman numeral for 34. That is 30 and 4. 10, 20, 30. Now 4. IV. This is 34. So Roman numeral for 34 is XXXIV. Triple XIV. This is 34. Clear? Okay. Now moving to question number 2. क्वेश्चन नंबर 2 इज राइट इन हिंदू अरबिक न्यूमरल्स. देखिए ऊपर वाले में हमें रोमन न्यूमरल्स में लिखना था. नाउ वी नीड टू राइट डाउन द हिंदू अरबिक न्यूमरल फॉर द गिवन हिंदू रोमन न्यूमरल्स. दिस इज एक्स एक्स आई एक्स. एक्स एक्स आई एक्स. एक्स एक्स आई एक्स. ओके सो व्हाट विल बी द हिंदू अरबिक न्यूमरल फॉर दिस? एक्स एक्स 20, आई एक्स 9. 20 and 9, this is 29. This is 29. Okay, this was the A part. The B is XVI. XVI. What will be the Hindu Arabic numeral for this? X 10, V 5 plus 1, 6. 10, 5, 15 plus 1. 16. This is 16. This is 16. I hope now the Roman numerals and the Hindu Arabic numerals are clear to you all very properly. Okay. This is the solution of question number 1 and 2 for the chapter test. Chale. Moving next to the third one. Third is use greater than or less than or equal to make a correct statement. So now we have to use the greater than and smaller than or equal to signs. Okay, between the Roman numerals. Okay, next. The A is XX II. And here is X1VIV. X X I I X I V. तो देखिए ये हिंदू अरबिक न्यूमरल इसका क्या है? दिस इज 10, 20, 22. दिस इज 22, 10 एंड 4, 14. 22 एंड 14. विच वन इज ग्रेटर? ऑब्वियसली 22 इज ग्रेटर. सो 22 इज ग्रेटर देन 14. 22 इज ग्रेटर देन 14. मूविंग टू द बी पार्ट. द बी वन इज XXX. Triple X
ix और 53 और 53. So which is देखिए ट्रिपल x 30 and ix 9. 39 and 53. Which is greater? 53 is greater. So 53 is greater than 39. Clear? चलिए. So with this, I'm just ending the today's session here only. So I'll see you again very soon in our next session. So till then, everybody, have a great day.